जगन्नाथ दोस्तों, गुड इवनिंग। जय हनुमान दोस्तों। बाकी बादल जैसे आ रहे देख रहे, खुशी के मारे दौड़े दौड़े भागे भागे चले आए थे। शायद बारिश मिल जाएगी, हवा भी काफ़ी तेज़ चल रही है। ऊपर देखिए बादल, खुशी बाद में मुरझा जाए तो क्या कर सकते हैं बोलिए। मैं तो हमेशा तैयार ही रहता हूँ, जब भी बारिश आएगी ऐसे कुछ भी अगर मुझे सूचना मिलती है या फिर कुछ भी अंदेशा लगता है, भागा भागा चला आता हूँ, तैयारी करके बैठा रहता हूँ। आने के बाद बारिश भाग जाती है तो क्या करेंगे बोलिए। हाँ, कल भी किसी किसी एरिया में बारिश हुआ था भाई। नहीं, बीच में तो बहुत सारे एरिया में बारिश हो जाते हैं, हमारे एरिया में ही बारिश नहीं होती। ये जो टेंट है ये पूरा बाहर ले जाने वाला टेंट है, याद है ना। पता नहीं टार्प है कि नहीं भाई, अंदर देखना पड़ेगा थोड़ा। देखो भाई, देखो। पंखे का क्या करेंगे। लास्ट टाइम जो गर्मी हो रही थी यही सोच के आज ये पंखा लाया था, लेकिन जैसे हवा चल रही है अभी पंखे की जरूरत नहीं लगता है। अभी लगभग सारा सामान तो ले आए और कुछ तो बाकी नहीं है ना। जरूरी सामान सब आ गए तो नहीं, और कुछ बाकी नहीं है। इको फ्लो को लाइट को बाद में सेटअप करेंगे। फैन तो रखा है इधर, हवा काफ़ी तेज़ चल रही है और टेंट का दिशा भी थोड़ा गलत अंदाज़ा लग गया शायद। मतलब एग्जैक्टली इस तरफ से धूप आ रही है, हमने दरवाज़ा इसी तरफ ही रख लिया। वहाँ से सूरज धीरे धीरे ढल रहा है। नहीं तो थोड़ा बैठते हैं, हवा खाते हैं, उसके बाद लकड़ी के लिए जाएंगे। फिर तो बाद में सूरज तो ढल ही जाएगा, शाम हो जाने के बाद सब कुछ सही हो जाएगा। एक्चुअली स्टार्टिंग में जो बादल थे ना, उसके वजह से सूरज का वो दिशा का पता नहीं चला। क्या लगता है भाई, जो उम्मीद से आए हैं वो बारिश होगी क्या या नहीं। कह नहीं सकते भाई, बारिश का तो कुछ भरोसा नहीं। ऊपर वाला का हाथ में है भाई, हमारा हाथ में नहीं है। कुछ रिश्वत विश्वत दो ना यार, ऊपर कुछ देते थे ना। पिछले साल इंद्रदेव को बोल रहे थे तुम बारिश कराने के लिए। आजकल रिश्वत देने से भी कहाँ सुनते हैं भाई। मतलब पैसे लेके चले जाते हो बोलते हो क्या। नहीं, पिछले साल से इस साल थोड़ा ज़्यादा, इस साल ज़्यादा गर्मी हो रही है भाई। हालत देख रहे हो ना, जो सब सिचुएशन हो रही है कि नहीं, ये जो बाहर देश में, उसके वजह से ज़्यादा गर्मी हो रही है लगता है मुझे। हाँ, बाहर देश में शादियाँ चल रहे थे। हाँ, शादियाँ चल रहे हैं, पटाखे फूट रहे हैं ना, वो उसी की वजह से ज़्यादा धूप हो रही है लगता है। जाओगे क्या शादी में, या इन्विटेशन नहीं मिला तुमको। ये वहाँ पे इन्विटेशन की जरूरत नहीं, बाय द वे तुम ऐसे ही जा सकते हो। जाओगे तो बोलो, तुमको भेज दूंगा वहाँ पे। नहीं तो जाने में तो रोकड़ा चाहिए बोलो, तुम्हें क्या है भाई रोकड़े के। तुम तो रोकड़े के गद्दे पे बैठे हुए हो ना। क्या दिन आ गए हैं भाई, बारिश नहीं मिलती आजकल। हाँ, और धीरे धीरे पेड़ भी कम हो रही है ना, इसलिए थोड़ा बारिश भी, मौसम चेंज हो गया लगता है। ऐसे ही झाड़ी तो काफ़ी दिख रहे हैं इधर, बहुत झाड़ी है। लकड़ी देखो कुछ मिलते हैं कि नहीं। ये झाड़ी भी पूरा एकदम सूखे झाड़ी, देखो आसानी से टूट रही है। फटाक से आग पकड़ लेंगे स्टार्टिंग करने के लिए, बढ़िया। ये सूखा तो लग रहा है, निकाल सकते हैं। वो चेन सो या बोरियल सो क्या टाइप का, अच्छा मिनी चेन सो बोल रहे हो। हाँ, बोल आते तो हो जाता। ये कौन सा पेड़ है देखो, नए नए पत्ते खिले हैं इसमें। पतझड़ के बाद लगता है ग्रीन पत्ते, जैसे फिर से जिंदा हो गया हो। पत्तों का कलर देखो, पूरा नए पत्ते नहीं है। हाँ, कौन सा पेड़ है ये, मुझे पता नहीं है। पता नहीं। हाँ, देखना दोस्तों, पेड़ के नाम पता है तो बताना। कुछ आयुर्वेदिक पेड़ नहीं तो ये, वही मैं सोच रहा हूँ, ये पत्ते देख के। वहाँ भी है देखो। हाँ, ये तो बड़ा है। हरे भरे पेड़ काफ़ी है यहाँ पे। देखो यहाँ पे कुछ और मिलते हैं तो, नहीं तो दूसरी ओर चलेंगे। उस ओर भी जंगल है, वो पीछे भी, वो एरिया में जाएंगे। नहीं तो वो पीछे जंगल देख रहे हो नहीं, वो एरिया में जाएंगे अगर यहाँ नहीं मिलते तो। सिर्फ झाड़ी ही झाड़ी, सूखी झाड़ी, लकड़ियों के नामो निशान नहीं। काजू कितने टाइम लगेंगे यार और होने में। काजू
अभी तो फूल खिला है, ये देखो। हो रही भाई, हो रही। भाई साहब अभी करी बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा ना? अभी नहीं है। थोड़ा और ना। हाँ, और थोड़ा पक जाएगा। वहाँ पे भी एक है, देखो ये देखो, यहाँ पे भी एक है। जंगली काजू, मजा आएगा, है क्या? ले पाओगे तो देखो। अरे बाप रे, ये टहनी है या टहना है? ये तो पूरा पेड़ के पेड़ पूरा गिर गया है। बिजली गिर गई थी क्या इसके ऊपर? ओ देखो देखो, काफी बड़ा है। कितना बड़ा सूखा पेड़, बाप रे। लगता है बिजली बिजली गिर गई थी यार इसके ऊपर। टूटा पड़ा है, क्या है? चिड़िया का घोंसला। चिड़िया का घोंसला। ये अंडे लेके जाओगे क्या? बता दिया है क्या? पता नहीं भाई, इस कैमरे से ही पता चलेगा। उठा के दिखा लेता हूँ, रुको। देखो तो, ये देखो चिड़िया का घोंसला। उधर देखो तो कुछ है कि नहीं? कुछ है क्या? पता नहीं चल रहा है। मुझे भी नहीं पता चल रहा है। कमा इधर चिल्ला रही लगता है। माँ बोल रही होगी, अरे मेरे बच्चों को छोड़ दो, हम कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ देख रहे हैं, चले जाएंगे, डिस्टर्ब नहीं करते भाई। थोड़ा डाउन करके दिखा लेता हूँ कुछ है भी या नहीं। अंदर देखो, चूजे हैं या अंडे हैं या क्या है, मुझे अभी पता नहीं चलेगा। मैं भी बाद में वीडियो जाके देखने के बाद ही पता चलेगा, नहीं तो रिप्ले करके देखने पर पता चलेगा। हिलाएंगे नहीं, घोंसला ख़राब हो जाएगा, माँ नाराज़ हो जाएगी हमसे। माँ को नाराज़ नहीं करते, चाहे वो कोई भी माँ क्यों ना हो, है ना दोस्तों। खाली हाथ तो लौटना नहीं पड़ा। देखिए मस्त बड़ा सा लकड़ी मिल गया, और साथ ही साथ मैंने वो वीडियो रिप्ले करके देखा भाई, अंडे ही थे, 3 अंडे थे। अंडे थे? हाँ 3 अंडे थे। मैंने जानबूझ के हिलाया नहीं, ताकि अगर कोई अंडा होगा या फिर चूजा भी होगा, पता नहीं था ना, गिर गिर जाएगा, माँ नाराज़ हो जाएगी। इससे माँ नाराज़ नहीं होगी, हमें भी अच्छा नहीं लगेगा। नेचर को छेड़ना नहीं चाहिए, है कि नहीं? हाँ। इतने हाथों के नज़दीक आमतौर पर मिलते नहीं ना देखने के लिए, चिड़ियों के घोंसले अंडे वगैरह। लेकिन 3 अंडे ही थे भाई। अच्छा हुआ बिना डिस्टर्ब किए, बिना हिलाए। वो टहनी को अगर हिला के नीचे करके देखने जाते, शायद से वो गिर जाता, तो दिल को बहुत चोट पहुंचता भाई, मेरे भी, है कि नहीं? बुरा लगता बहुत। बुरा तो लगता है। इसलिए हिलाया नहीं बिल्कुल भी। कैमरा ऐसे ऊपर करके, कैमरा को डाउन करके रिकॉर्डिंग कर दिया, ऐसे हाथ ऊपर उठा के। डायरेक्ट देख नहीं पाए अंडे थे कि क्या थे। ये कैमरे में रिप्ले देखा, पता चला अंडे ही थे। अच्छा, छुआ भी नहीं। छुआ भी नहीं हमने, बिल्कुल नहीं। कुछ घोंसले में कुछ भी नहीं होता है भाई। हाँ वैसे खाली घोंसला ही घोंसला ही रहता है। हाँ। कुछ घोंसले में अंडे रहते हैं, कुछ में चूजे रहते हैं। बहुत ही बढ़िया है। नेचर में आने वाले टाइम में और भी चिड़िया बनेंगे, मज़ा आएगा चिड़ियों की साउंड सुन के। किन किन को चिड़ियों के ऐसे साउंड पसंद है, कमेंट में बताना है एक बार। इसको क्या करते हैं, छोटे छोटे जितना निकाल पाएंगे निकाल लेंगे। बाकी ये बड़ों को काटने के लिए मैंने ये निकाल लिया, इससे छोटे छोटे पीसेस कर देंगे। चश्मा ये ज़रूरी है भाई, उस दिन भूल गया था, सेफ्टी के लिए। छोटे छोटे पाउडर जैसे उड़ते हैं ना, आंखों में नहीं जाएंगे काटते टाइम। बैटरी भी काफ़ी लास्टिंग जाता है। घुमाओ क्या? घुमा दो। ये छोटे छोटे भी काट दूँ क्या? हाँ काट दो। बढ़िया होएगा ना? ये मस्त हो रहा है। काम आसान। आज मजा आ रहा है। मजा आ रहा तो मजा आ रहा है। काट के देखो क्या? हाँ, थोड़ा देखो। काटने में तो मस्त लग रहा है। ये भी लो, ये भी लो। ये जरूरी है भाई।
पाउडर उड़ेंगे ना, आँख में चले जाएंगे तो पूरा नहीं होता कान को थोड़ा थोड़ा छोटा हो रहा है, छोटा हो रहा है, इसके लिए सेपरेट खरीदना पड़ेगा लगता है। खरीदना पड़ेगा। ये फ्री में दिया है, काम चला लो थोड़ा। कैसे दिख रहे हो, थोड़ा चेहरा दिखाओ तो इधर। अरे वाह, पूरा कारपेंटर लग रहे हो यार। यहाँ कर दूँ? हाँ कर दो। क्या नहीं हो रहा है? उसको प्रेस करके होल्ड करो, फिर घुमाओ। कैसे? हाँ, फिर सामने वाला दबाओ, दोनों को मिला के दबाओ। जैसे ऐसे ऐसे करो, पड़ जाएगा। थोड़ा मिडिल को लो। हो गया ना? बढ़िया पीसेस भाई, बढ़िया पीसेस। ये इसका हाथी तो तुम्हारा हाथ ही काफी है भाई। ये 2.5 किलो का हाथ किस काम के लिए है? हाँ, तुम्हारा 2.5 किलो का, मेरा 1.5 किलो का हाथ हो जाएगा। जैसे इमरजेंसी के लिए मैं कुछ कुछ चीज़ें गाड़ी में रखा करता हूँ। और एक वो नट बोल्ट फिटिंग करने वाला एक टूल किट भी है, जानते हो? इमरजेंसी का ये रखा है ना, कहीं कुछ हो जाए तो इमरजेंसी में कुछ रिपेयर वगैरह कर सकते हैं गाड़ी के। हाँ, नहीं ऐसे रखना चाहिए भाई। लकड़ियों का वो सब काम तो ख़त्म कर दिया हमने। बोर हो रहे थे, थोड़ा एक्सप्लोर करने चलते हैं आसपास, थोड़ा इलाके में देखते हैं और कुछ फल फूल कुछ मिलते हैं कि नहीं। ऐसे ऐसे ही वही एक्सप्लोर करने के लिए निकले हुए थे। पास में क्या दिख गया, देखिए 2 आम के पेड़ और भरे भरे आम भी, कच्चे आम। मेरे दिमाग में आया, हम तो आम की चटनी बनाने वाले थे, बार बार बोल रहा था कि नहीं। हाँ, तो हो सकता है क्या, देखो बड़े बड़े कुछ ले जाएंगे तो मस्त चटनी बना सकते, खा सकते। नहीं तो मिर्ची पाउडर और नमक थोड़ा लगा के चटना बना के खा सकते हैं भाई। सोचते ही मुंह में पानी आ रहा है। देखो इस साल का ये छोटा आम में नहीं चखा है भाई। मैंने भी नहीं चखा। पूरे पेड़ में भरे भरे आम, बहुत सारे। ये पेड़ भी देखो इतना बड़ा भी नहीं है, सिंगल पेड़, इतना सा पेड़, फिर भी देखो कितने सारे आम। 2-3 मिल जाएंगे तो वहां से और यहाँ से दोनों का टेस्ट कर लेंगे भाई। हाँ, इस तरफ ये सेटिंग है बढ़िया। जरा से ओहो, और थोड़ा थोड़ा, अरे हो गया और थोड़ा थोड़ा, ओहो जरा से मिस हो गया रे, आम भी निकल जाएगा। फंस गया रे, फंस गया। खींचो खींचो। भाई देखो कैसे टेक्निक से आया। सॉलिड। चलो मैं भी निकाल ही लेता हूँ, रुको। ये हो गया एक, और एक निकाल लेना है भाई, फिर चलेंगे। इस पेड़ का ये देखो, ये बड़ा वाला है भाई, इसको निकाल सकते हो तो निकाल लो। ये देखो बड़ा वाला, दिख रहे हो जाएगा। फंस गया। कलर तो कुछ ऐसे ही दिख रहा है, पके जैसा। नहीं, पक्का नहीं लग रहा। पका नहीं तो? हाँ, बढ़िया है। इसमें आम रख लो, धो लेंगे। तो देख के करना पड़ता है। ना दो नहीं तो। क्या बोले, नहा लूँ? हाँ, नहा लेता है। ये पानी मुझे इतना सफिशिएंट नहीं होगा, सारा का सारा नहा लूंगा, फिर तुम धोना वोना कैसे करोगे बोलो। भाई जैसे हवा बंद हो गया, गर्मी स्टार्ट हो गई। वही तो, हवा बह रही थी, पता नहीं चल रहा था इतना गर्मी। अच्छा लग रहा था कि नहीं? वही तो होता है, आते टाइम हवा चलती है। देखो बारिश वाली मौसम भी बन गई ऑलमोस्ट, अभी सब कुछ बंद। देखो लाइट गया बोर्ड में। ये एक ही दिक्कत है, ये एक स्पीड में चलेगा हवा, लेकिन काफी मस्त और सॉलिड हवा। मजा आ रहा है कि नहीं? अभी बुरा लगा भाई। सुकून भाई, सुकून। मजा आया तो अभी काफी मजा आया भाई। एक बात याद है ना? क्या भाई? नमक और वो क्या मिर्ची निकालने से पहले पंखा बंद करना पड़ेगा, नहीं तो पता चला मिर्ची पाउडर भाई करके ऐसे कर दूंगा, उड़ के तुम्हारी आंख में जाएगा। नहीं, बंद करो भाई, बंद करो। नहीं तो और कुछ काम करने के लायक नहीं रहोगे फिर। जितना पानी है ना वो सब कम पड़ जाएगा।
नहीं, सही में याद दिलाया भाई। नहीं तो गड़बड़ी हो गया था। मिर्ची पाउडर के साथ पंगा नहीं लेना भाई। लास्ट टाइम हॉन्टेड याद है कि नहीं भाई? वो उसके एक्सपीरियंस तो बताया नहीं तुमने, क्या सर्वाइव किया, लेकिन बाद में कोई आवाज़ नहीं आए, मैनेज हो गया थोड़ा, है कि नहीं? हाँ नहीं, पहले तो थोड़ा थोड़ा आवाज़ ये आ रहा था भाई। स्टार्टिंग में जो आवाज़ आए, मतलब एकदम स्टार्टिंग में तो कुछ आवाज़ नहीं था, बीच में जो आवाज़ स्टार्ट हुए थे रुकना नाम नहीं। फिर देखो जैसे ही वो खाना दे दिया वो पूरा शांत हो गया लगता है खाना खा के। हम इसको कवर करके ऐसे बैठ लेंगे तो हो जाएगा। पंखा चला लो अभी, अब हो जाएगा। इसको ऊपर मत लाना है मिर्ची और नमक को, ये तो आँख में जाएगा पक्का। इस साइड में रख के ऐसे ऐसे डुबो डुबो के खाना। तो खाना देने के बाद लेकिन सब कुछ शांत हो गया। वो अच्छा ना, और कुछ एक्सपीरियंस नहीं हुआ, मतलब और कुछ एक्टिविटी नहीं हुआ। मुझे लगता है भूत काफ़ी दिन से भूखा था भाई। ऐसे ही फिर हम आराम से चैन की नींद सो गए थे और सुबह होने से पहले ही निकल गए थे। करीब कितना 3:30 बजे निकल गए थे लगता है। हाँ उस दिन ना कच्चा है तो पूरा पूरा कच्चा है। सफ़ेद वाला इसको क्या बोलते हैं भाई? उड़िया में तो इसको कोयली बोलते हैं ना। हाँ, हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे मालूम नहीं। मुझे भी पता नहीं भाई। ये भी कमेंट में बता दीजिए दोस्तों, आपके एरिया में क्या बोलते हैं इसको। और दिखा दूँ क्या? दिखाओ भाई, ये क्या बोलते हैं देखिए। इसको? खट्टा खट्टा नमकीन नमकीन तीखा तीखा, लेकिन मजा आ रहा है भाई। ये कैसे कैसे मुंह बना रहे हो भाई? तो इंसान तो तुम्हारे मुंह के देख देख के आधा बेहोश हो जाएगा। देखो वहां घूम के थोड़ा मुंह बनाओ। देखो देखो देखो, पता नहीं यार, आदमी रो रहा है, हंस रहा है, मजे ले रहा है, क्या कर रहा है। एक नंबर खट्टा है मजा आ रहा है मगर। लेकिन मजा आ रहा है भाई। मैं क्या कहता हूँ, चटनी बना तो थोड़ा चीनी भी डाल देंगे। चीनी डालने से क्या मजा आएगा क्या? इसी खाने से तो कुछ मजा तो कम आएगा खटास का। नहीं अभी नहीं, चटनी बनाते हैं। नमक मिर्ची पाउडर ऐसे थोड़ा थोड़ा, एक बाइट। वो खत्म आ जाएगा तो और भी एक पीस है भाई, वो भी खाना। मेरे आंखों से पानी आ रहा है देखो भाई। नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं, और खाऊंगा, और नहीं खाऊंगा। नहीं नहीं नहीं, लो लो लो। मैं तो भाग रहा हूँ भाई। भाई आजकल ये डेट्रोलाइट के बारे में तो पूछते नहीं तुम, ये रेट्रोलाइट के बारे में बोल रहा हूँ यार। हाँ हाँ हाँ, काफी दिन हो गया भाई, मस्त काम कर रहा है। सही से लगा रहा हूँ या गलती हो गया भाई? गलत लगा रहे हो, ये उस तरफ से जाएगा, साइड से जाएगा, साइड से। अरे पहले उसको तो रोड को तो डालो नीचे। हाँ अब लगाओ, ऊपर से जाएगा, नीचे से पीछे से नहीं, साइड से, इधर से। ये कहाँ हाथ भर से बनियान के अंदर घुसा था भाई, यहाँ से डाला भाई, यहाँ से। ये देखो इस तरफ से। हाँ ये ऊपर वाले गैप से। क्या कर रहे हो भाई तुम? चूल्हा लगा रहे हो या क्या कर रहे हो? ये देखो छिलके मस्त पकड़ेंगे आगे। लकड़ियों के मामले में आजकल लक थोड़ा अच्छा चल रहा है। जब भी ढूंढने जाते हैं लकड़ियां मिल जाते हैं, सूखे लकड़ी। इतने दिनों बाद आज तुम्हारा भी थोड़ा दिल खुश हो जाएगा ये देख के।
आखिरकार गैस भरवा के ही ले आया इसको। देखो पूरा भर्ती है, पूरा लोएस्ट मोड पे है, फिर भी देखो कितना आग फेंक रहा है, पूरा लोएस्ट है यार। बीच में वो ड्रोन के काम के लिए भी गया था कि नहीं? एक कमेंट में देख रहा था, वो बोल रहे थे उसका भी कुछ क्लिप है तो डाल दो। सही याद दिला दिया। मैंने भी कहा ठीक है, मैं जो लास्ट टाइम वीडियो बनाने के लिए गया था वेडिंग के लिए, उसका थोड़ा थोड़ा क्लिप है मेरे पास, डाल दूंगा, वो देख लीजिए कैसे कैसे रास्ते होकर कैसे कैसे एरिया में गया था भाई। मज़ा आया था। लेकिन मतलब बाराती भी बनाया था और जो रिसेप्शन है वो भी शूटिंग किया था ड्रोन के साथ। ड्रोन लाने के बाद फिर से काम मिलने लगे हैं, लेकिन अभी आने वाले कुछ दिनों में भी और भी कुछ काम मिले हैं मुझे। एडवांस भी मिला है, मतलब 26 तारीख को, शायद 29 तारीख को, 2, 3 या फिर 4, 5 ऐसे कुछ आने वाले मई के महीने में कुछ काम है। देख देख के उधर थोड़ा मैनेज करूँगा, इधर थोड़ा मैनेज करूँगा, देख देख करना पड़ेगा भाई थोड़ा। चावल उसके अंदर डाल दूंगा आलू, एक साथ उबल जाएगा, आसानी होगा ना थोड़ा। अदरक लहसुन है, प्याज अदरक लहसुन मिर्ची और भी कुछ कुछ मसाले वगैरह डाल के पीस लेते हैं, मसाला बना लेते हैं। नहीं तो एक काम करते हैं, वो आम वाला चटनी पहले पीस देंगे क्या? नहीं, धो के भी बाद में पीस दूंगा उसको। इसको बना लेते हैं पहले। ये से थोड़े थोड़े छिलके निकालने से भी हो जाएगा ना ये लहसुन। बड़े बड़े शादियों की मैरिज का भोजी जानते हो? भोजी, हाँ, वो जो खाने का दावत बोल रहे हो तो। हाँ, वहाँ पे तो लहसुन को थोड़ा थोड़ा करके ऐसे डाल देते हैं, डायरेक्ट डाल देते हैं। डायरेक्ट डाल देते हैं। कौन ऐसे छिलका निकालते निकालते बैठेगा? इतना ज्यादा होता तो कौन भी ऐसे ऐसे छिलक छिलक के निकालेगा? वही तो। भाई। अदरक लगता है धोया नहीं है ना, थोड़ा धोना पड़ेगा, अलग रखते हैं इसका। क्या छिलके निकालोगे बोल रहे हो? छिलके थोड़ा थोड़ा निकल देंगे, बाद में धो देंगे तो। हाँ, नहीं तो ऐसे करेंगे भाई। अब तो पंखा चला सकते हैं, फिर से भूल गया। देखो हाँ, चलाओ, लगा देता हूँ, गर्मी लग रही है ना। छिलके थोड़े उड़ जाएंगे, थोड़ा देख के। छिलके को यहाँ पर रख देता हूँ। ऐसे ही करेंगे, पीछे की तरफ रख देंगे। गर्मी सॉलिड है भाई। लेकिन एक बात नोटिस किया क्या भाई? जैसे खुले एरिया में नॉर्मल वाला पंखा भी एसी जैसा ही ठंड हवा दे रही है, देखो। हाँ, लेकिन घर में पंखा चलाओ, गर्म हवा ही चलती रहती है। खुले में ठंडी ठंडी हवा, पंखा मस्त काम आता है। मतलब ऐसे वाइल्ड एरिया में मुझे तो कूलर की हवा जैसे लग रही है। हाँ, कूलर के जैसा ही फील हो रहा है पूरा। इसी में ही हरी मिर्ची कितना डालूं? 3 डाल दूं? हाँ, 3 डाल दो। छिलके भी फेंक ले आता हूँ बाहर में, तो उड़ता रहेगा इधर। छिलके फेंक लो और आग भी थोड़ा देख दो, नहीं तो। हाँ हाँ, देख लूंगा एक साथ। और थोड़ी थोड़ी लकड़ियाँ भी डाल दूँ क्या? हाँ, डाल दो। अच्छा, आगे भी हो जाएगा थोड़ा। भाई मजा आ रहा है पंखे की हवा में। ओहो सॉलिड भाई, एकदम आरामदायक है ना। क्या हाल होगा भाई हमारा, वही सोच सोच के दिमाग खराब हो रहा है। हमारे एरिया में इतना, बाकी के एरिया में सोचो, ये पहाड़ी इलाका है, फिर भी थोड़ा चल जाता है, टेम्परेचर 30 डिग्री से ज़्यादा नहीं जाता है। बाकी एरिया में 40 डिग्री से ऊपर, सोचो। यहाँ पे 30 डिग्री में इतना फील हो रहा है, 30, 32 ऐसे ही रहता है टेम्परेचर। इधर उधर लाइट डाल के चला आता हूँ मैं, रिस्क नहीं लेने का।
अदरक भी पीसेस कर लो, डाल दूंगा इसमें। नहीं आँख में पानी नहीं है तुम्हारा? नहीं भाई, इतने सारे प्याज काटे। कमाल हो भाई तुम, सच में। कैसे तुम्हारे आँख में पानी नहीं आते? आदत हो गया ना। थोड़ा आँख के पास से लेके देखो तो। हाँ नहीं भाई, आँख के पास नहीं, आँख के पास में लेने से होता है कि नहीं? नहीं, आँख के सामने नहीं है। पीसने के लिए आसानी हो जाएगा पानी डालने से। क्या हो गया भाई? हाँ मैं थोड़ा चावल के देख के आता हूँ। हाँ, देख लो देख लो, उबल रहा है वो काफी देर से। मैं इसको पीस देता हूँ। ओके, तैयार। बढ़िया खुशबू। हाँ, पकाएंगे तो क्या ही होगा, सोच के देखो। मस्त होगा भाई। सारे सामान तो इधर ले आया, तैयारियां कर दिया कि क्या भाई, हवाएं चलने लगी अभी। आसमान तो पूरा काला हो गया। बारिश पर बादल आगे लगता है मुझे। अरे बिजली भी चमक रही है उस तरफ। ये टेंट के भरोसे में नहीं है भाई। वही तो, टार्प तो नहीं लाए। टार्प नहीं है। टार्प होता तो भी कुछ भी टेंशन नहीं। बारिश का मौसम बीच बीच में कब भी चले आएगा भाई। टार्प गाड़ी में रखना पड़ेगा। नहीं, आगे रख लिया करेंगे। वो आग जलाने वाला ब्लोअर की बॉयलर ना क्या बोलते थे? बॉयलर, वो फूकने वाला बोल रहे हो क्या? हाँ, बॉयलर ना है उसको। ब्लोअर ब्लोअर। हाँ, हाँ, वो वाला ही चाहिए होता है अभी। बादलों की वजह से डर लगे जा रहा है मुझे अभी। अचानक से अगर हमला हो जाएगा तो क्या करेंगे ये। 2 डाल के देखता हूँ, रुको। जीरा सरसों नहीं, और तोड़ा बाकी है थोड़ा। जीरा सरसों डालेंगे, फिर उसके बाद प्याज। अच्छा, खाना तुमने देख लिया क्या? ये आइटम देख लिया लगता है। हाँ, ये तो मछली जैसे लग रहा है। जैसे नहीं है, मछली है। यही बनाना है आज। उस दिन का पकड़ा हुआ मछली है क्या? हाँ, उस दिन जो मछली पकड़ लिया था तुम, ये बड़े बड़े मछली देख के पता नहीं चल रहा है क्या? मुझे लगता है उस दिन भी बड़ा मछली पकड़ गया था मैंने। इतने बड़े सपने में पकड़ा था क्या? ये घर से लाया था भाई, उल्टा फ्राई करके लाया हूँ, देखो, कच्चे भी नहीं। और घर से लाए? और नहीं तो क्या, वो भी फ्राई करके। देख रहे हो कि नहीं, फ्राइड मछली। हाँ, अब हो गया। थोड़ा चटक जाने दो, फिर डालेंगे प्याज। ये हैंडल का थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा। हाँ। ये फिसलता है वहाँ से बहुत। मसाला फट क्यों नहीं रहा है भाई? फट गया। चटक गया क्या? हाँ, ना और बाकी हो गया लगता है। प्याज डाल दो। मछली के लिए स्पेशल मसाला भी लाया हूँ, देखो, फिश मसाला। ट्राई करेंगे इससे क्या होता है, टेस्ट में कुछ चेंज होता है कि नहीं, पता चलेगा थोड़ा। टमाटर सॉस डाल दूँ अभी? हाँ, डालो। टमाटर नहीं मिले तो आज सॉस से ही थोड़ा काम चला लेंगे। अभी थोड़ा सा प्याज डाल दिया तो इतना नहीं फटेगा पहले जैसा। बाहर में फटने से भी टेंशन नहीं। टेंट ये क्या टेंट के अंदर। हाँ, टेंट के अंदर थोड़ा प्रॉब्लम होता है। ये सही बोला। भुना। हाँ, मसाला थोड़ा थोड़ा डाल दो भाई। ये हमारा वाला मसाला पहले भून लो, थोड़ा भूनने के बाद ये डालूंगा। और भी डाल रहा हूँ, रुको, ये भी, इसको भी कसो। कलर आ रही ना। आ रही थोड़ा पानी डाल देता हूँ, जल रही हो जाएगी फिर ये। अब भून रही। अच्छी तरह से भुनाई हो गया। हाँ, तेल मसाले अलग हो गए ना। हो गया।
आलू डाल दो। अब मछली हाँ डाल दो। पहले थोड़ा मसालों के साथ भुनाई कर दो, उसके बाद पानी डालेंगे। थोड़ा हैंड वो उसको मजबूती से पकड़ो, थोड़ा वो क्या बोलते हैं उसको, स्पैचुला। हाँ नहीं तो कहाँ से कहाँ गिर जाएगा। हाँ, उल्टेगा नहीं फिर। हो रहा है तो थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस। हाँ, थोड़ा थोड़ा हो रहा है, थोड़ा थोड़ा गड़बड़ भी हो रहा है भाई। देखो भाई, बाद में मुझको गालियाँ मत देना। नहीं, मैं तो गाली तो नहीं दूंगा, बस गिराना मत भाई। और थोड़ा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, थोड़ा पानी भी डाल देता हूँ, नहीं तो जल जाएगा लगता है। हाँ डालो डालो। हाँ, थोड़ा मिला लो, फिर बाद में और थोड़ा पानी डालेंगे। थोड़ा मसाले का फ्लेवर। 1 मिनट मुझे दे दो, नहीं तो यहाँ से मैं थोड़ा कमान संभाल लेता हूँ। ऐसे करके थोड़ा उल्टा देंगे। डाल गया। देखो कितना चाहिए। डालते जाओ, बोलिए, थोड़ा घुमा घुमा के डालो। अभी के लिए रहने दो, हो जाएगा हो जाएगा। खुशबू तो लड़ेगी नहीं? खुशबू मस्त है। अभी और थोड़ा भी पानी डाल देंगे। हाँ थोड़ा डाल दे। थोड़ा पकेगा ना पानी में भी, ग्रेवी पूरा अंदर तक जाएगा, मसालों का फ्लेवर भी पूरा। ये आखिरी पानी, अब जब मोटा हो जाएगा निकाल देंगे, हो जाएगा समझो। और थोड़ा लाइट डाल के देखो कैसे हवा चल रही है फिर से। सही है तो भाई। देखने से हो जाएगा थोड़ा थोड़ा। 2 लोग होने से यही बेनिफिट होता है, एक थोड़ा नज़र डालता रहेगा, एक थोड़ा कुछ देखता रहेगा, तो हो जाएगा। ऐसे ही डालते नहीं रहा भाई, तो कहीं से क्या आ जाएगा पता नहीं चलेगा, फिर बहुत गड़बड़ी। मिर्ची डाल देता हूँ, नमक भी थोड़ा डालेंगे। ये तो टेस्ट कैसा आएगा बोलो। देखो इतना छोटा छोटा करने से हो जाएगा। इतना हो जाएगा। नमक के साथ साथ थोड़ा शक्कर मिलाऊंगा, ज़्यादा खट्टा है ना, सेफ साइड के लिए थोड़ा मिला लेना है, ये टेस्ट फिर भी अच्छा आएगा। और क्या मिलाऊं? मिर्ची पाउडर थोड़ा मिला लूं? मिर्ची पाउडर नहीं डालने से भी चलेगा, ये हरी मिर्ची डाला है ना। फिर भी कलर के लिए थोड़ा सा डाल देता हूँ, बस हल्का। इतना हो जाएगा लगता है, थोड़ा मोटा रखेंगे ना तो मज़ा कैसे आएगा। देख लो चटनी बढ़िया है। वैसे आज रीज़न क्या है? कम खाऊंगा बोले थे स्टार्टिंग में, इसलिए चावल थोड़ा कम पकाया। मेरे लिए तो इतना हो जाएगा, तुम्हारे लिए हो जाएगा इतना? हाँ हो जाएगा भाई। आज थोड़ा एक फंक्शन था भाई। अच्छा, आते टाइम में वो फंक्शन में गया था तो ज़्यादा खा लिया क्या वहाँ पे? हाँ। कैसी बात है? यही मैं सोच रहा हूँ, चावल कम पकाना भाई बोल रहे हो, क्या हो गया बोल रहे? मैं सोच रहा हूँ मन ही मन, डाइटिंग वाइटिंग में चक्कर में पड़ गई क्या? मैं सोच रहा था। काफ़ी बड़ा था लगता है मुझे। बड़ा मछली, 2.5 किलो का मछली। हाँ हमारा रिजर्वर का लोकल,
लेकिन मैंने नहीं पकड़ा था दुकान में वो पकड़े थे। 2.5 किलो का रिजर्वर मछली, मतलब सोचो क्या ही होगा। चखना और बताना। ये डाल के बैठ जाएंगे। बाहर ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, तो बारिश तो फिलहाल नहीं है, बाहर ही बैठ के खा लेते हैं, अच्छा है। ठंडी ठंडी हवा के साथ मजा आएगा, है कि नहीं। आइटम लेकिन सॉलिड है। ये भी थोड़ा क्लोजअप देख लो कैसा है, मस्त भाई। और उसके बाद ये भी थोड़ा क्लोजअप देख लो, इसको क्यों छोड़ोगे। और बढ़िया है। देख रहे हो मछली कैसे खाओगे? हाँ, अगर कैसे खा जाओगे क्या डायरेक्ट? क्या बड़ा बड़ा मछली भाई। देखो देखो, देख रहे हो अरे गजब स्वाद है, गजब। कोई डाउट नहीं है, एकदम भाई, है ना, सॉलिड। सच में भाई क्या स्वादिष्ट बना है। नमक वगैरह एकदम सही भाई, पूरा परफेक्ट। मछली देखेंगे तो जबरदस्त है। चखो मछली, चखा चला भाई। बढ़िया। तो काफी अलग टेस्ट है, तो पूरा जबरदस्त है, बढ़िया लग रहा है। खट्टा का फ्लेवर सब चला गया और आम का फ्लेवर, असली फ्लेवर आ रहा है अभी। एक्चुअली जो मिर्ची पाउडर और शक्कर थोड़ा डाला ना, उससे थोड़ा बदलाव आया, है कि नहीं। गजब लग रहा है। मछली में क्या बड़े बड़े कांटे देखो। ये अच्छा होता है। मैं तो कहता हूँ समर के सीजन में नींबू एक को 10 रुपया हो गया। ऐसे छोटे छोटे आम लेके फ्रिज में रख के ऐसे चटनी करके खा के तो मज़ा आएगा भाई, सामान निकल जाएगा। हालांकि नींबू का अपना बेनिफिट होता है, फिर भी जिसको खटास ज़्यादा खाना पसंद है वो काम चला सकता है। मस्त। वैसे जंगल में जाओ, तोड़ के लाओ, मस्त खाते रहो। बाकी आते वक्त ऊपर देखा कि नहीं, फिर से बादल, पूरा घने काले बादल जमा होके हैं। हवा भी चल रही है थोड़ी थोड़ी, बीच बीच में एक एक झोंका आ रही है, बंद हो जा रही है। तो कह नहीं सकते रात को फिर से हवा का वो झोंका बादल को उड़ा के लेके जाएंगे या बादल रहेगा, बारिश होगी, कुछ पता नहीं। तो अभी तो काम खत्म हो गया सब कुछ, बस सुबह को ही उठ के जाना बाकी है। तो इतने में अगर बारिश आती है तो क्या आप सब पसंद करेंगे बारिश देखना? अगर पसंद करेंगे, बारिश आती है तो लॉन्ग वीडियो बारिश की रात को बिना काम के बना के दिखा देंगे। नहीं तो कुछ काम नहीं रहेगा तो सिर्फ बारिश देखने में क्या मज़ा आएगा? मुझे नहीं लगता इतना मज़ा आएगा। बाकी ऑडियंस के ऊपर छोड़ते हैं। अगर वो लोग बोलेंगे नहीं बारिश आती है तो दिखाओ, फिर भी काम खत्म होने के बाद भी, तो दिखा लेंगे आगे। बारिश आते ही उठेंगे, वीडियो बनाएंगे। क्या बोलते हो? ऐसे ही करेंगे भाई। अगर नहीं उठेंगे तो भी भीग भी जाएंगे, ये बाढ़ में बह जाएगा ये टेंट। हालांकि जो मेजर चीज़ें हैं वो सब गाड़ी में ट्रांसफ़र कर दिया है, जो वाटरप्रूफ नहीं है। बाकी छोटे छोटे चीज़ें हैं वो चल जाएगा थोड़ा। तो कमेंट में बताना, अगर देखेंगे तो बारिश आती है तो रिकॉर्ड अगर किया होगा हमने तो दिखा देंगे। सोना नहीं भाई, इंतज़ार करना बारिश की। और हाँ, जानवरों के बारे में भूलना नहीं। कुछ आवाज़ सुने तो मुझे मत उठाना, खुद उठ के जाके देखना, ठीक है भाई? मुझे तो जानवर से तो इतना डर है भाई, तो मत, मैं कैसे निकलूँगा? मैं क्या उठूँगा, क्या देखूँगा? मैं ही देख लूँगा। उठा लेना, मेरे को मजाक कर रहा था।